वन अगेन पहले वीडियो। आई होप आप ठीक ठाक हो गए, बड़े हो बड़े हो, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अभी हम यस मट पाए के ओपी क्लचेस देखने वा रहे हैं, तो लेट्स बिगिन, करते हैं स्टार्ट। अरे बेटा अभी तक मैं छड्डूंगा नहीं, बेटा तू इधर आई हो नहीं गलती से भी, तू इधर आई हो नहीं गलती से भी, यहाँ देख ले, यहाँ देख तू बेटा, आजा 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 बेटा तू आजा बेटा, वो भी आ गया। यार प्लीज भाई, मैं जीत रहा हूँ यार, नासा वाले बहुत खतरनाक हैं। नासा वाले वाकई फिस्ट से लड़ रहा है ये बंदा, फिस्ट से लड़ रहा है, शर्म नहीं आ रही इसको। मुझे टाइम ओ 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
मास्टर वाइज लिटरली और बहुत मजा आ रहा है यार। अरे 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 आ गया आ गया प्लीट भाई, मैं और ऊपर जाएगा, मैं और ऊपर जाएगा ऊपर, लेकिन रुको जरा। अबे कितने ब्लॉक इन पे आ जाओ सर, आ जाओ सर, ब्लॉक किया इसका, सब कुछ ब्लॉक है इसका। बाय बाय पंछी बनू उड़ते फिरूं मस्त गगन में, मैं जा रहा ना यहां से, मैं सब जा रहा हूं। पाव तो हाँ गाइस, लेट्स मी नो कमेंट सेक्शन, वीडियो कैसी लगी लाइक करना, सब्सक्राइब करना, मिलता हूँ आपको दूसरे वीडियो में।